الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم कुछ लोग ये मानते हैं कि मुसलमान हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करते हैं क्या ये सच है आइए आ... मुसलमानों का जो अकीदा है उसके बारे में कुछ अर्ज़ करने की कोशिश करता हूँ याद रखिए मुसलमान किसी तरह से भी अल्लाह ताला के रसूल और बंदे हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत नहीं करते हम ये मानते हैं कि वो अल्लाह के आखिरी रसूल हैं हम ये मानते हैं कि सारे नबियों के इमाम हैं और अल्लाह ताला ने इन्हें मबूस किया है जैसा कि दूसरे अम्बिया को मबरूस किया बहरहाल कुछ लोग ग़लती से अपने तय ये फ़र्ज़ कर लेते हैं कि मुसलमान हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करते हैं हालांकि जिस तरह ईसा अलैहिस्सलाम ने कभी खुदाई का दावा नहीं किया उसी तरह हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कभी खुदाई का दावा नहीं किया उन्होंने लोगों को सिर्फ़ एक खुदा की इबादत की तरफ़ बुलाया है हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा अपने बारे में ये फरमाया करते थे कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ उसका रसूल हूँ हज़रत हज़र सल्लल्लाहु अलैहि वल्म को अल्लाह ताला ने आखिरी नबी के तौर पर चुना है और उन्होंने अल्लाह ताला का कलाम हम तक पहुंचाया है सिर्फ अल्फाज की हद तक बल्कि अमल करके जीती जागती मिसालों के साथ अल्लाह ताला का पेगाम हमें पहुंचाया और हमें दीन सिखाया है मुसलमान इन सब इनसे बहुत प्यार करते हैं और प्यारे आकल्म की बहुत इज़्ज़त और अहतराम करते हैं क्योंकि इनका अखलाक और किरदार बहुत मिसाली है उन्होंने अल्लाह ताला का पैगाम हम तक मुकम्मल तौर पर पहुंचा दिया है नीज़ वो अल्लाह ताला के चुने हुए बंदे हैं और इसके महबूब हैं नीज़ अल्लाह ताला ने इनकी महब्बत को हमारे ईमान की बुनियाद बना दिया है ये इस्लाम की खालस तोहद है मुसलमान कोशिश करते हैं कि वो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि सल्लाम की कामिल इताद करें लेकिन किसी भी तरह भी इनकी इबादत नहीं करते इस्लाम इस बात की भी तालीम देता है कि मुसलमान अल्लाह ताला के सारे नबियों की इज़्ज़त करें उनसे महबत करें लिहाजा इज़्ज़त करने और अहतराम करने का मतलब इबादत करना हरगज़ नहीं है क्योंकि फ़कत एहतराम और इबादत के माबन बड़ा वाज़ फ़र्क मौजूद है मुसलमान इस बात को बखूबी जानते हैं कि सारी इबादतें सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला के लिए हैं दर हकीकत इस्लाम में अल्लाह ताला के सिवा किसी की इबादत करना ऐसा गुना है कि जिसकी मुआफ़ी नहीं है खा वो हज़रत मोहम्मद सल्लाम की इबादत हो या किसी और की अगर कोई शख्स मुसलमान होने का दावा करता हो और अल्लाह ताला के सिवा किसी और को पूजता हो किसी और की इबादत करता हो तो वो अपने दावा में झूठा है जब हम कलमा शहादत पढ़कर अपने ईमान की गवाही देते हैं तो ये इस बात का ऐलान होता है कि हम मुसलमान सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करते हैं अशहदुल्लाशहद महमदन अबू व रसुलू हु। अल्हम्दुलिल्लाह तो आपके जवाब जो है उसका उम्मीद करता हूँ सवा, आपको सवाल का जवाब मिल गया होगा कि मुसलमान हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की इबादत नहीं करते मुसलमान ओनली सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करते हैं इबादत के लायक किसी को नहीं मानते चाहे वो कोई हो प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रात हो या कोई तो ये जे नशीन कर लीजिए इबादत के लायक सिर्फ़ अल्लाह है आमीन बिजा नबीमल